तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आजा के टेक्निक्स में। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गाइस बहुत सारे आप फनी वीडियोस को देखते होंगे या बहुत सारे कॉमेडी वीडियो देखते होंगे जिसमें गाइस बीच बीच में फनी म्यूजिक रहता है गाइस, हंसने का और थप्पड़ लगने का। गाइस ये सब सारे सॉन्ग्स गाइस कैसे वो लोग यूज करते हैं, कहाँ से डाउनलोड करते हैं जिससे कि उनके चैनल पे कॉपीराइट का क्लेम नहीं आता है। तो गाइस वीडियो को पूरा देखिएगा गाइस, स्किप मत कीजिएगा गाइस, क्योंकि गाइस मैं इसमें बताने वाला हूँ कि आप कोई भी फनी या कॉमेडी सॉन्ग्स को या म्यूजिक को डाउनलोड करें, आपके चैनल पे कॉपीराइट का क्लेम नहीं आएगा। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। तो गाइस चलिए वीडियो को कर लेते हैं जल्दी से स्टार्ट। तो गाइस आ चुके हैं फ़ोन की स्क्रीन पर। सिंपली गाइस आपको कॉमेडी म्यूजिक को और फनी म्यूजिक को डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली गाइस क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे सर्च बार में मैं यहाँ पे लिंक इसका पेस्ट कर दूँगा। तो गाइस मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप कॉपी करके क्रोम ब्राउज़र में पेस्ट करके आप यहाँ से इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। और गाइस यहाँ पे आप बहुत सारे देख सकते हैं, ये सारे कॉमेडी सॉन्ग्स और फनी म्यूजिक्स हैं, यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। गाइस यहाँ पे मैं प्ले करके दिखाता हूँ आपको, ये सारे फनी म्यूजिक है, कॉमेडी म्यूजिक्स हैं। तो यहाँ पे गाइस यहाँ पे ब्लैक कलर का आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं गाइस। और इस सॉन्ग्स को और इस फनी म्यूजिक को आप डाउनलोड करके गाइस आप कहीं भी अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं, जिससे कि गाइस आपके चैनल पर कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। तो यही चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।